The outside diameter and the depth of the workpiece. The least count of this vernier clipper is 0.02 mm in, and this is a Jenny clipper which is used to mark the parallel line on the workpiece. And see, this is outside clipper. With mandrel which is mounted between center. Nothing. I will start the job. First of all, I will hold the job on the jack. This is Fujo universal jack. First of all, I hold the job on the Fujo jack. This is chuck key. I'll tighten the job rigidly. Rigidly hold the job. Now, first operation which I will perform, that is facing. During facing, the length will be decreased. So, first of all, I will perform this operation. See. The chuck of the machine will rotate anti-clockwise direction. Now, first of all, I will test the job with the long. I will test the tool with workpiece like this. Now I'll give the division, and then I'll cut. I'll perform facing operation. See, this is for facing operation. After cutting one side, I'll reverse the job piece. See, we have to make it 90 degree or in 90 mm. I measured it. Students, Samia, Samia, Subham, Kanchan, are you there? Yes, sir. Yes, sir. Job का title क्या है? Sir, facing. नहीं नहीं title. Oh, lathing, lathe machine. नहीं शुभम जॉब का टाइटल बताया गया सर कोई भी जो सुना हो सही से कौशिक बोधीप जय चक्रवर्ती यस जॉब का टाइटल क्या है ध्यान से सुनो जॉब का टाइटल प्रिपरेशन ऑफ अ प्लेन मैनरेल ठीक है प्रिपरेशन ऑफ अ प्लेन मैनरेल ऑन एमएस राउंड बार ठीक है तो मैनरेल क्या है मैनरेल एक होल्डिंग डिवाइस है Sir, someone is waiting. What? Because Mandrel is a holding device which is used
to hold a hollow workpiece that has been previously drilled or bored. Do you know drilling and boring? ड्रिलिंग और बोरिंग ऑपरेशन का बारे में जो जानता है बोलो अभिजीत। यस सर। सर ड्रिलिंग होता है होल क्रिएट करने के लिए एंड बोरिंग होता है होल को बड़ा करने के लिए। वेरी गुड। तो फिर डिफिनेशन में रिपीट कर रहा हूँ मेंडल का। मेंडल इज ए होल्डिंग डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू होल्ड अ हॉलो वर्क पीस दैट हैज बीन प्रीवियसली ड्रिल्ड और बोर्ड। द वर्क पीस रोटेट्स विद मेंडल व्हिच इज माउंटेड बिटवीन टू सेंटर्स। ओके सर वो जो फाइल सबमिट करना है वो अलग अलग पीडीएफ बनेगा कि एक ही पीडीएफ बनेगा सर तीन चारों का? अलग अलग बनेगा तो चार अलग अलग पीडीएफ होगा। हाँ ओके सर। तो सर वो इंडेक्स पे तो चारों में देना पड़ेगा ना? नहीं ओ सॉरी ठीक है। तुम लोग फाइल में अगर दोगे ना तो जैसे एक इंडेक्स में चार सॉरी एक इंडेक्स रहता है चारों फाइल मतलब जितना तुम्हारा एक्सपेरिमेंट रहता है सभी एक्सपेरिमेंट के लिए एक ही इंडेक्स चाहिए था। लेकिन तुम लोग वही करना है जो फाइल में अगर दोगे तो एक ही इंडेक्स देना और वही इंडेक्स का जो है फोटो भेजते जाना है उसमें। मतलब वही फोटो चारों में कर देंगे पीडीएफ। मतलब पहला वाला में जो पहला एक्सपेरिमेंट लिखोगे दूसरा वाला में पहला और दोनों एक्सपेरिमेंट रहेगा ठीक है। तीसरा में जब दोगे पीडीएफ तो एक दो और तीन उसका पीडीएफ रहेगा ठीक है ना। ओके मैंने जैसे जैसे तुम लिखोगे वैसे जमा करोगे वैसे वैसे पीडीएफ फोटो ले लेना ठीक है। अब तो यहाँ पे सुनो टाइटल क्या बताया मैंने इस जॉब का? जॉब सीट है ना तुम लोगों के पास सबको प्रोवाइड किया गया है ना? जॉब दो अगर मैं चालू कर दूँ तो समझ नहीं पाओगे ज्यादा। अब मैं चालू कर रहा हूँ ठीक है। किसी का कोई भी सवाल होगा तो जैसे ही खत्म होगा वीडियो वैसे ही तुम लोग क्वेश्चन करोगे ठीक है। रिपीट करने बोलोगे तो रिपीट करके बताया जाएगा ठीक है। रिस्पॉन्स दो। यस सर। ओके हम चालू कर रहे हैं। Now I'll reverse the job and again I'll hold it. So this job is 5 mm large, so we have to mark 5 mm poster. We have to make it 90 mm length, so we will mark and then we have to, I'll rub the chalk and then I'll mark it 5 mm. See, we'll take 5 mm from steel rule to Jenny caliper. This is Jenny caliper and this one is steel rule. We'll take 5 mm. This is 5 mm. Again, I will perform facing operation to make it 90 mm. Just I'll stress the job piece. It will see, and then we'll give 2 division. This is 0.02 mm. This is spacing operation.
I have like it 90 mm length, and now I'll perform first this operation. See, this is this total length is 50 mm and maximum die is 23 mm. So we have to make 23 mm diameter up to 50 mm length. 50 mm length, we have to mark. First we have rub the chalk on the metal piece, and then I'll mark it with the Jenny caliper. Transfer the measurement from steel wheel to Jenny caliper. 50 mm. See, this is 50 mm. I'll mark it. We have to hold the Jenny caliper like this, and now I will touch first the leg, and then okay. We have to make it 23 mm dia, up to 50 mm length. This operation is known as turning operation. The use of turning operation is to reduce diameter. See, we will rotate uniform speed. Okay, 23 mm diameter is completed. Now see, I am taking 23 mm. See, this is 23 mm diameter. Exact it is. Okay. Offset caliper is used for measuring offset diameter. Jenny caliper is used for marking and measuring tool post range. Center drill bit, drill chuck, file, threading die, and this is chucky.
The following operation will be performed for this job. See, this is the operation. Measuring, marking, holding, facing, turning, step turning, center drilling, chamfering, thread cutting, etc. See, this is the job piece which I'll the job piece made of mild steel. So first of all I'll measure it with the help of steel ruler or vernier caliper. See, the length of this job is 92 mm. We have to make it 90 mm. So first of all I'll hold it in the 3-jaw chuck. See, this is 3-jaw chuck and this is chuck key used for tightening and using the job. For tightening the job we have to rotate the chuck key clockwise direction. Now see, the rotation of chuck will be anti-clockwise direction. See, this is anti-clockwise direction. This job is only 2 mm large. We have to make it 90 mm. So first of all I'll rub the chalk and then I'll take length. After rubbing the chalk, I'll take 2 mm length from the steel rule, transfer it in jenny caliper. We have to hold the jenny caliper like this and first I have to touch the leg and then scribe. See, this is 2 mm. I have to reduce 2 mm. After reducing it, this will be 90 mm. For facing operation, we have to keep the tool in inclined position. So we have to keep the tool near the job piece and then I'll start. And just I have to touch the tool with the workpiece. This is Paris handwheel. For facing, we have to give the depth by carriage handwheel and give the fit with the help of cross slide handwheel. This is facing operation. This is facing operation. This is facing operation. During facing, we have to give
क्रॉस फिट, दे आर थ्री टाइप्स ऑफ फिट, लॉन्गिट्यूडनल फिट, क्रॉस फिट एंड एंगुलर फिट. When the tool moves perpendicular to the leg axis, it's called cross fit. See, this is cross fit. During this fit, facing operation will be performed. This operation is known as facing. This is the last pairing. Now I will perform turning operation. For turning operation, you have to keep the tool in perpendicular position. Okay, this is tool bit made of high speed steel. Now we have to make these portions. I have already made it 90 mm. First, see. First, I will perform 23 diameter. So total length 30 plus 20 means 50 mm length. I have to measure it 50 mm or mark. So first, I will rub the chalk on the metal piece, and I'll take 50 mm. I'll take 50 mm length from the steel wheel. I transfer to the Jenny caliper. This is 50 mm length. Now I'll mark 50 mm. This is 50 mm. Now see, the diameter of this job is 25 mm. We have to make it 23 mm. Now I'll perform turning operation. During turning operation, I have to give longitudinal feed. For giving longitudinal feed, I'll give the depth first with the help of cross slide hand wheel. This is cross slide hand wheel. Just I will touch the tool with the drop piece. Now I will give the depth 3 mm, or say 3 division maximum. 3 division cut point 3 mm. This is turning operation.
See, this is 23 mm diameter. 23 mm diameter. Now, next operation is tape turning. See. Now I will make this portion 30 mm length, 18 mm diameter. Length 30 mm. So previous method I have to adapt. I'll rub the chalk and then I'll take 30 mm. length from the steel wheel to chaining caliper. This is 30 mm. Now I'll mark this length. This 30 mm length I have to make 18 mm diameter. This is step turning. There will be four nice step. And giving longitudinal feed. This is a turning operation. We have to rotate the carriage handle in uniform speed or continue. See, I have already made 18 mm diameter. See, this is exact 18 mm diameter. Now this portion is completed. Now I have to make center for centering. I have to hold the center drill bit in the drill shaft. I'll check it with the help of drill shaft key.
this is hammer, this is the only. I'll type the penny stock. This one is drill chuck, this is drill bit. Now next operation is enter drilling. This operation is known as enter drilling. I am using coolant. This is coolant. Coolant is used for cooling the jaw and tool, and this prevents the tool from rust. Centering operation is completed. Our next operation is filing for finishing the job. This operation is called filing. Now I will perform chamfering operation. Chamfering operation. Chamfering operation. Now I will reverse the job. This operation is completed. Now I will open and reverse the job piece. And hold. Again, I will hold the job. I will add the same process. Now, see, this length is 40 mm. We have to make it 12.5 mm in diameter up to 40 mm length. See, this is 40 mm length. Same operation I have carried out means turning. I have to turn the job up 40 mm length and 12.5 mm diameter.
it is not rotating uniformly. So I'll adjust it. Is not rotating properly. There is some chips inside the jaws. I'll clean the jaws. I have to make 12 mm diameter to 40 mm length. Turning operation. I am giving longitudinal feed. So that's the one. Kidnap me at last. It is not. This is see, this is 12.5 mm diameter. 12.5 mm diameter. There will be thread here. We make the thread with the help of threading that. So for starting, we have to reduce the diameter. We have to make thread up to 35 mm or 30 mm length, up to 30 mm length. So we have to reduce the diameter so that our threading guy will start smoothly. Now again I will perform chamfering operation.
सैंपलिंग again I will make center hole. I perform center drilling operation. This is telestock. Again I will adjust the telestock near the job. I'll tight telestock. It has a slide range or telestock range. Now I will start entering operation. Center drilling. Center drilling operation needs to hold or support the job. Then we hold the job between center. Center drilling is performed above the tip portion. Now the operation is completed. Now I will open the job. For opening the job, I have created the check in anti-clockwise direction. See. Now I have to make a thread. See, I will hold the job on the vise. I have to hold rigidly. I start threading. This is threading die, which is used to cut external thread on the workpiece. During starting the job, I have to keep some oil. Now we have to place on the top of the die so that easily in the start. This is thread cutting operation. I am cutting manually thread with the help of die, threading die. For cutting the thread, we have to rotate clockwise direction, and for breaking the chip, we have to rotate anti-clockwise direction. We must rotate anti-clockwise direction so that chip will be break. This is thread cutting process. We have to make the thread up to 30 mm length.
Is it completed? Mandel is ready for holding the job. See, this is Mandel. Actually, Mandel is a holding device which is used to hold a hollow workpiece. That has been previously drilled or bored. The workpiece rotates with mandrel. Now there is some chips which is not entering the job piece. So I have to file. There is chips. I have to file here. I have performed cutting operation. See, this is all about this. Mandel is ready for holding the job piece. See, the job piece is ready. Yeah, this is Mandel. This I have here. Thank you. स्टूडेंट्स कोई क्वेश्चन, किसी को समझ में नहीं आया तो बोलो सर। कितना टाइप का कटिंग होता है, एक लॉन्गिट्यूडनल, एक एंगुलर और एक। अच्छा ठीक है, बोल रहे हैं मैंडल, इसको फीड बोलते हैं। ठीक है, संदीप जी के बुक लेके। ठीक है, फीड वो तीन तरह का फीड होता है। ओके सर। अगर हम लोग चालू लैंग्वेज में बोलते हैं तो मोमेंट ऑफ द टूल रिलेटिव टू द वर्कपीस इज नोन एज फीड। ठीक है, टूल का जो मोमेंट है जॉब के रिलेटिव में होता है, दैट इज कॉल्ड फीड। इसको हम एक्सप्रेस करते हैं मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन, यानी एक रेवोल्यूशन में टूल जितना ट्रेवल करता है, दैट इज इसका मेजरमेंट है। ठीक है, तो तीन तरह का फीड होता है, एक लॉन्गिट्यूडनल फीड, एक क्रॉस फीड और दूसरा एंगुलर, सॉरी तीसरा एंगुलर फीड। ठीक है, ओके सर। अब ऑपरेशंस, लेद में जो जो ऑपरेशन हम लोग करते हैं वो है फेसिंग, टर्निंग, टेपर टर्निंग, थ्रेडिंग, ड्रिलिंग, बोरिंग, नर्लिंग, फाइलिंग, स्प्रिंग वाइंडिंग, ग्रुप कटिंग, पार्टिंग ऑफ। ठीक है, समझ में आया? बोलो, जवाब दो, जवाब नहीं दोगे तो फिर मैं समझूंगा कैसे। कंचन सर, कौन कौन सा फीड होता है, सॉरी ऑपरेशन कौन कौन सा होता है लेद में? सर मेजरिंग, मार्किंग, फेसिंग, टर्निंग ऑपरेशन, चैंपलिंग, स्टेप टर्निंग, थ्रेड कटिंग, ठीक है, सेंटर डीलिंग। ठीक, और फिर कौन कौन सा होता है?
सर, क्रॉस फीट, एंगुलर फीट और लॉन्गिटर्नल फीट। लॉन्गिट्यूडनल लॉन्गिट्यूडनल फीट, ओके, लॉन्गिट्यूडनल फीट। अब तीनों फीट में देख लो, अभी मैं दिखा रहा हूँ आपका ऑपरेशन। व्हिच इज माउंटेड बिटवीन सेंटर द लेंथ विल बी डिक्रीज्ड। ऑपरेशन हो रहा है, कौन सा ऑपरेशन है ये? लाइक दिस ये कौन सा ऑपरेशन नाउ आई विल गिव फेसिंग डिवीजन एंड देन फेसिंग ऑपरेशन में जो हम फीड दे रहे हैं ये कौन सा फीड होता है? बहुत सी दिस इज फॉर फेसिंग ऑपरेशन। ठीक है, इस ऑपरेशन में कौन सा फीड दे रहे हैं? ठीक है, डिफिनेशन क्या है? व्हेन द टूल मूव्स परपेंडिकुलर टू द लेड एक्सिस इज नोन एज क्रॉस फिट। ठीक है, टूल का मोमेंट कैसा रहेगा? परपेंडिकुलर लेड एक्सिस का, तो ये है क्रॉस फिट। वी विल रोटेट यूनिफॉर्म स्पीड। देखो ये कौन सा ऑपरेशन हो रहा है? टर्निंग ऑपरेशन इज टू रिड्यूस डायमीटर। ठीक है, ये टर्निंग ऑपरेशन हो रहा है। टर्निंग ऑपरेशन में टूल का मोमेंट कैसे जा रहा है देख रहे हो ना? लॉन्गिट्यूड में जा रहा है। व्हेन द टूल मूव पैरेलल टू द लेग एक्सिस इज नोन एज कंट्रूजन फीट। ठीक है, इसका फीट जो है वो एंगुलर फीट। टूल मूव एट एनी एंगल होता है और ऑपरेशन जो है कौन तरह का होता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो हम लोग जो टूल यूज कर रहे हैं ये जो कटिंग टूल है ये कौन सा मटेरियल का बना हुआ है पता है? कौन सा मटेरियल है बताओ? बोलो सब। सर आवाज कहीं से नहीं आ रहा है सर। आवाज नहीं आ रही है? नहीं सर, मशीन का आवाज की वजह से नहीं आ रहा, वीडियो की अच्छा आवाज अच्छा ठीक है। अच्छा बोलो जॉब पीस का मटेरियल कौन सा है? सर माइल्ड स्टील। माइल्ड स्टील अब कटिंग टूल का मटेरियल सर। हाई कार्बन मटेरियल। हाई कार्बन हम लोग फाइल में यूज करते हैं। फाइल जो हम लोगों का है वो हाई कार्बन स्टील का बना हुआ है। ये जो है हाई स्पीड स्टील है, एच ओके एस एस। ठीक है ना, हाई स्पीड स्टील। तो ये जो है सिंगल पॉइंट टर्निंग टूल है। और कुछ टूल्स हम लोग यूज करते हैं जो मल्टी पॉइंट कटिंग टूल हो जाता है। जैसे हैंड टूल में हम लोग यूज किए थे मल्टी पॉइंट कटिंग टूल। कौन सा टूल यूज किए थे बोले तो, जिसका कटिंग पॉइंट एक से ज्यादा है? नंदिनी? हाँ बोलो अभिजीत बोलो। सर ट्रेडिंग वाला सर क्या? हाँ थ्रेडिंग वाला भी मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है। और उसको क्या स्पेसिफिक नाम क्या है उसका पता है? हैंड टैप्स। ठीक है ना, वो टैप है। ओके सर। और एक हैक्सो यूज किए थे, उसमें मल्टी पॉइंट कटिंग टूल था, वो हैंड टूल है। और ये जो है मशीन टूल है। अब मिलिंग मशीन, मिलिंग मशीन में जो हम लोग कटिंग टूल यूज करते हैं वो मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है। उसका स्पेसिफिक नाम है मिलिंग कटर। ठीक है, ओके सर। ओके सर। और कोई सवाल? स्टूडेंट्स नाउ रेडी फॉर नेक्स्ट वीडियो फॉर नेक्स्ट जॉब। नाउ टेल मी व्हाट इज द टाइटल ऑफ द जॉब अभी जो हम लोग कर रहे हैं। हाँ प्रिपरेशन बोलो। ऑफ प्लेन मैंड्रेल। हाँ मैनुअल क्या है मैं बता दिया हूँ। यस सर। ब्रेक का डिफरेंट पार्ट्स का नाम बोलो तो। सर
अब देखो जिससे जिससे मैं पूछूंगा वही बताओ यार, वहां है कि नहीं वो मुझे पता चलेगा। सोमिया, सोमिया बनर्जी, सोमिया, सोमिया, आर यू देयर? कंचन सरकार, यस सर। लेट का पार्स का नाम बोलो तो, एक पार्स का सिर्फ। सर सर ड्रिलिंग पार्स का पूछा हूं मैं, लेट का। तुम लोगों को मैं पीपीटी नहीं दिखा सका, टाइम नहीं था, सर बोले कि डायरेक्ट वीडियो चालू करने के लिए पीपीटी अगर दिखाते तो उसमें 1.5 घंटा टाइम मार खाता मेरा। ठीक है, ओके सर। ठीक है, तमन्ना, ठीक है, कंचन रखो। तमन्ना, परवीन, यस सर। लेट का पार्स का नाम बोलो कोई एक, अगर नहीं मालूम है तो बोल दो। नहीं बता सकते सर। चंचल, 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 आर यू देयर? नाम इसका लूट करो तो। चंचल, रोल नंबर 15, नाम रोल नंबर लिखो तो। तुम लोग अटेंडेंस कैसे देते हो? सर चैट बॉक्स में। चैट बॉक्स में देते हो? गूगल फॉर्म भी यूज करते हो ना? हाँ सर, 1-2 दिन से आप गूगल फॉर्म दे रहे हैं। ठीक है, गूगल फॉर्म ही भेजेंगे। हाँ चंचल, कहाँ यस सर। रहते हो तुम? सर लेत का पार्ट्स का नाम बोलो। कौशिक, जल्दी बोलो चंचल, अगर याद है तो बोलो। कौशिक, पता नहीं सर। यस सर। बोलो लेथ के पार्ट्स का नाम। लेथ सर में से तो पार्ट्स हैंडविल। नहीं है, हैंड व्हील पार्ट्स नहीं है, ठीक है ना? वो मतलब कैरेज हैंड व्हील है, क्रॉस लाइट हैंड व्हील है, एक्चुअली प्रिंसिपल पार्ट्स है। हाँ कौशिक, नहीं पता सर। जय चक्रवर्ती, लीड स्क्रू। लीड स्क्रू। हम थोड़ा सा लोग टाइम ले रहे हैं, ठीक है ना? हम वहाँ शेयर करेंगे, इसको शेयर स्टॉप करते हैं, बाद में इसको चालू करेंगे। शेयर करके थोड़ा सा दिखा देते हैं, एकदम कुछ नहीं मालूम है, करीब बैठ के जाना से उधर से बैक कर दें। हाँ बस। चला गया, लेकिन शेयर होगा तो शेयर स्टॉप करने करना, वहाँ से चालू बस करेंगे। उधर से करना है ना। हाँ उसके ऊपर वो सामने के लिए तो कर सकते हाँ स्ट्रेंथ इज स्किन विजिबल, जवाब दो। स्ट्रेंथ स्किन विजिबल है? देखो ये है डिफरेंट टाइप्स का लेथ। पार्ट्स ऑफ लेथ मशीन एंड देयर फंक्शन। यहाँ पे देखो लेथ मशीन का जो बेसिक पार्ट्स है वो बाएं साइड में है, ठीक है ना? आवाज जा रही है? यस सर। देखो यस सर। लेथ का बेसिक जो पार्ट्स है, हेड स्टॉक, लेथ बेड, टेल स्टॉक, कैरेज, लीड स्क्रू, फीड रॉड, लेग। ठीक है, ये देखो ये जो रन किया हुआ रेड कलर से, वो पूरा पार्ट्स हेड स्टॉक है।
ये हॉर्स है, इसके अंदर गियर, लीवर, ट्रम्बलर गियर है, ठीक है ना, ये हेड स्टॉक है, क्या है बोलो, देखो लिखा हुआ है हेड स्टॉक, हेड स्टॉक, हेड स्टॉक। अब एक एनिमल को देखोगे तो उसका सामने में हेड स्टॉक हेड रहता है, और उसका पीछे में क्या रहता है, जल्दी बोलो, टेल, टेल। तो यहाँ पे देखो टेल स्टॉक है, नजर आ रहा है, दिखाई दे रहा है, यस सर, ये पार्ट टेल स्टॉक है, ये वाला, ये पूरा पार्ट, ठीक है। और इस पार्ट को बोलते हैं कैरेज, ठीक है, ये पार्ट, ये वाला जो पार्ट है ये कैरेज है, देखो CAGE कैरेज। उसके बाद लेथ बेड है, ठीक है, लेथ बेड, ये वाला जो पार्ट है जिसके ऊपर कैरेज और टेल स्टॉक है वो लेथ बेड है, ठीक है। और नीचे में जो है देखो लेग, या इसको बेस भी बोलते हैं, ठीक है, लेग, नीचे में जो जहाँ पे हम लोग माउंटेड करते हैं, सेटअप करते हैं, वो है लेग। और इसमें दो तो स्क्रू है लॉन्ग शाफ्ट, एक को बोलते हैं लीड स्क्रू और दूसरा जो है वो फीड रॉड, ठीक है, लीड स्क्रू और फीड रॉड, ठीक है स्टूडेंट। तो लेट का पार्ट्स का नाम क्या क्या बताया मैं, बताओ तो सौम्या। हाँ सर, बोलो, हेड स्टॉक, हेड स्टॉक, टेल स्टॉक, कैरेज, हाँ लेद बेड हाँ सर, और चीप पैन सर, हैंड व्हील, नहीं हैंड व्हील, देखो हैंड व्हील जो है ना पार्ट्स नहीं है वो, ठीक है ना, वो एक अलग से ही है एक्सेसरी, ठीक है, उसको हम पार्ट्स नहीं बोल सकते हैं। फीड रॉड, लीड स्क्रू, ये दो पार्ट है, ठीक ना। तो तुम हैंड व्हील बोलो तो अब हैंड व्हील का स्पेसिफिक नाम बोलना होगा, कौन सा हैंड व्हील, ठीक है। अब हैंड व्हील है तो कौन सा हैंड व्हील है, एक कैरेज हैंड व्हील है, ठीक है, तो कैरेज के लिए यूज होता है, यानी कैरेज को मूविंग देने के लिए। अरे क्रॉस स्लाइड हैंड व्हील है, ठीक है, एक कैरेज हैंड व्हील है, दूसरा क्रॉस स्लाइड हैंड व्हील, और तीसरा है कंपाउंड रेस्ट हैंड व्हील, ये तीन हैंड व्हील है। अरे इधर देखो टेल स्टॉक हैंड व्हील, ठीक है, ये सब हैंड व्हील है अलग अलग पार्ट के मूव करने के लिए, ठीक है। तो हैंड व्हील पार्ट्स में नहीं आता है, ठीक है। अब पार्ट्स में जो आएगा यहाँ पे देखो कैरेज, कैरेज में कुछ पार्ट्स है, देखो कैरेज का पार्ट्स, कैरेज में जो पार्ट्स है वो है सैडल, ठीक है, सैडल जो है बेड के ऊपर स्लाइड करता है, सैडल बेड के ऊपर स्लाइड करता है, क्रॉस स्लाइड, क्रॉस स्लाइड जो है वो क्रॉस टूल को जो है क्रॉस मोमेंट देता है, यानी क्रॉस फिट के लिए यूज होता है क्रॉस स्लाइड। कंपाउंड रेस्ट, जस्ट क्रॉस स्लाइड के ऊपर कंपाउंड रेस्ट होता है, ठीक है। उसके बाद टूल पोस्ट, कंपाउंड रेस्ट के जस्ट ऊपर में टूल पोस्ट, यानी टॉप मोस्ट पार्ट जो है वो टूल पोस्ट है। और उसके बाद नीचे में जो हैंगिंग और पोर्शन है दैट इज एप्रॉन, ये वाला पार्ट जो देख रहे हो, ये हैंगिंग पार्ट, ये एप्रॉन है। तो ये रहा लेथ का प्रिंसिपल पार्ट्स, ठीक है, बुनियादी पार्ट ये सब है, बेसिक पार्ट्स जो जो मैं बताया हूँ, ठीक है। नंदनी बोलो तो कौन कौन सा पार्ट्स बताया मैं, नंदनी, ये लोग प्रेजेंट नहीं रहती है, लोगों को ये करना होगा, मार्क करके रखे होगे लोगों को मार्क्स, रोल नंबर 29। नंदनी आर यू देयर, रोल 29, यस सर, नेम द पार्ट्स ऑफ लेथ, लेथ के पार्ट्स का नाम बताओ, से हेड स्टॉक, टेल स्टॉक, लेथ में कितना तरह का फीड होता है, कौन कौन सा फीड होता है लेथ में, नंदनी लेथ में कौन कौन सा फीड होता है,
कंचन बोलो तो। सर तीन तरह का होता है, एक होता है एंगुलर फीट, क्रॉस फीट और सर लॉन्गिटर्नल फीट। लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है, ओ सॉरी लॉन्गिट्यूडनल बोलते हैं, सॉरी लॉन्गिट्यूडनल, व्हेन द टूल मूव पैरेलल टू द लेड एक्सिस कॉल्ड लॉन्ग, लॉन्गिट्यूडनल फीट। ओके सर। नंदनी, लेद में कौन कौन सा ऑपरेशन होता है? नंदनी ओपन योर स्पीकर, लेद में यस ऑपरेशन कौन सर, कौन सा होता है? तो नहीं पता। यानी जब क्लास होता है तो तुम लोग क्लास अटेंड नहीं करती हो, इधर उधर रहती हो, सर करते हैं टाइम। तो फिर क्यों नहीं बोली? सब तुम्हें बताएं, अभी तुरंत मैं बताया हूँ सब। चंचल, चंचल को एब्सेंट करेगा, ये देख लें कि रहता ही नहीं है। यस कौन कौन सा फीड होता है ए ऑपरेशन लेट का? नंदनी स्पीकर बंद करो, चंचल बोलेगा। चंचल बोलो ऑपरेशन। चंचल रोल नंबर 15 यस सर, सर पता नहीं सर। कहाँ रहता है जब क्लास कराते हैं तो? कौशिक, कौशिक रोल नंबर 17, यस रोल नंबर 15। हाँ बोलो तो, कौन कौन सा ऑपरेशन होता है कौशिक? रोल नंबर 29, बोलो कौशिक ऑपरेशन कौन कौन सा होता है लेद में? नहीं पता सर। कौन कौन सा फील होता है लेद में? सर तीन तरह का होता है, क्रॉस फिट, एंगुलर फिट और लॉन्गिट्यूडिनल फिट। ठीक है, जय चक्रवर्ती, कौन कौन सा ऑपरेशन था लेद में? टर्निंग, फेसिंग, ग्रूविंग, पार्टिंग, थ्रेडिंग, ड्रिलिंग, बोरिंग, ठीक है, लेद का पार्ट्स का नाम बताओ तो। ठीक टेपिंग। एक होता है लेथ बेड, एक होता है हेड, और नहीं तो एक नहीं कैरेज है, बोलोगे, कैरेज। नहीं हेड के आगे भी कुछ है, हेड के बाद क्या है? हेड स्टॉक, हेड स्टॉक और टेल स्टॉक और कैरेज और लेग स्क्रू और सब बाकी। ये रहा लेट का पार्ट्स। ठीक है, तो किसी का कोई क्वेश्चन है लेट से? सर हाँ पूछो। टूल, जो टूल पोस्ट है वही तो कटिंग टूल को पकड़ता है ना? हाँ, ओके सर। हम लोग जो टूल पोस्ट यूज करते हैं वो फोर वे टूल पोस्ट है, ठीक है ना? एक बार में हम लोग चार टूल एक साथ होल्ड कर सकते हैं डिफरेंट ऑपरेशंस के लिए। नर्लिंग टूल, थ्रेड कटिंग टूल, ड्रिलिंग टूल, ए सॉरी टर्निंग टूल और बोरिंग टूल। और हम लोग इसमें जो कटिंग टूल यूज कर रहे हैं टर्निंग टूल, वो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, ठीक है ना? मल्टी पॉइंट कटिंग टूल और सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में डिफरेंस क्या है? सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में कटिंग पॉइंट एक रहता है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल में कटिंग पॉइंट दो से एक से ज्यादा रहता है, ठीक है ना? ओके सर। जैसे मिलिंग कटर का एग्जांपल है मल्टी पॉइंट कटिंग टूल का, हैक्सो, हैंड टूल में हैक्सो है, टैप है, फाइल है, ये सब मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है, ठीक है? अब ओके सर। ये हम लोग थोड़ा देर में सेपर दिखाएंगे, सेपर में भी सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता यूज होता है, मिलिंग में जो है मल्टी पॉइंट कटिंग टूल हो जाता है यूज होता है, वो मल्टी पॉइंट कटिंग टूल हम लोग मिलिंग का दिखाएंगे, तुम लोग वीडियो देखते रहो, ठीक है? ओके नेक्स्ट जॉब सर, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं शेपर का, ठीक है? ओके सर। किसी का कोई क्वेश्चन है लिस्ट से? स्टूडेंट्स नो सर। सर हाँ बोलो। तुम्हें बोल रहे कि उसको पीपीटी आप भेज दीजिए ना ग्रुप में। पीपीटी, पीपीटी भेजना मुश्किल, भले हम तुमको इसका ये भेज दें, क्या बोलता है, तुम लोग जो स्टडी मटेरियल है वो भेज देंगे, भेज दें हाँ सर, ग्रुप में भेज दीजिए जितना प्लस करा है सबका। हाँ? सर ये सबका तो प्रैक्टिकल हम लोग जो है हाँ इसका वाइवा होगा। हाँ वाइवा होगा,
हाँ तो सर तो उसके लिए तो पीपीटी देखना होगा ना सर, पढ़ना होगा उसके लिए। वही वही हम जो भेजेंगे ना स्टडी मटेरियल, उसमें सब कुछ है जो जो हम लोग पूछेंगे, ठीक ठीक है सर। है। तो मेल आईडी बोलो तो किसी का, सर हाँ बोलो मेल आईडी के सर कंचन सरकार, ए एन सी एच कंचन SARKAR सरकार, ठीक है। 400 400 @gmail.com। एट द रेट gmail.com हम भेज दे रहे तुमको, सबको दे दोगे, ठीक है। क्या ओके सर। क्या क्या चीज का चाहिए? सर जो जो हुआ सर, वेल्डिंग का और लेदिंग लेद मशीन का, और आज होगा वेल्डिंग फिटिंग का चला गया है ना? नहीं, फिटिंग का भी आपने नहीं भेजा, हम स्क्रीनशॉट लेके रखे हैं सर, जो पढ़ाते थे वही है और तुम सर। लोग ये नहीं किसी का भी किया क्या? पीपीटी होता है, नहीं आया है। लैब हाँ हम लोग रिपोर्ट नहीं लिखा है एक भी? नहीं, लैब रिपोर्ट हम लोग लिखे, आप जो भेजे उसके बाद लिखा हुआ है, लैब रिपोर्ट लिखे हैं हम लोग तीनों का, लैब रिपोर्ट वेल्डिंग का कैसे लिखा हुआ लिखे? है लैब रिपोर्ट। लैब रिपोर्ट कैसे लिखे तुम लोग, कौन बुक देख करके? सर आप बोले थे F2 वाले से लेने के लिए। अच्छा ठीक है, हम इसका सबका स्टडी मटेरियल भेज रहा हूँ, उसी से रिलेटेड सब क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है ना? ओके सर, ठीक है, मैं भेज रहा हूँ थोड़ा देर में, जब ओके तक सर, ये शेयरिंग ऑफ स्टॉप कर रहे हैं हम। ओके सर। आनंद सी नेक्स्ट वीडियो। पेपर का वीडियो चालू कर दो, इधर सेंड करते हैं। Students, today I shall start the job on the paper machine. See, this is the title of the job, preparation of a flat surface on MS block. See, this one is your job piece. Objective is to prepare a flat surface on MS block of given dimensions. The material required 15 to 50. This is the 50 length, 50, sorry, 55 length, and into 50. This is the width, which is 50, and 25 mm thickness. This is the thickness of the job. Okay, this is made of MS or mild steel. Okay, students, see the apparatus which I will use. First, shaper machine. See, this is the shaper machine. This one is the shaper machine, students. And now, see, this one is the steel rule. This one is the steel rule. And next is a tri square. See, this one is the tri square. And students, Jenny caliper. This one is the Jenny caliper, which is used for marking parallel length from the edge of the workpiece, or you can transfer the length thickness. And see, scriber. This is the scriber, which is used for scribing the line on the metal piece. And next is the punch. See, this is the punch. This one is the prick punch, which is used for marking punching permanent line. See, this one is a hammer. Hammer is used for striking, and this one is a surface gauge. See, this is surface gauge. Okay,
This is used for setting the jaw on the shaper machine or checking the parallel. Now, students, first I'm starting the job. See the dimension of the job. This is a 55 mm. See, this may be 55 mm or more than or less than, more than 50 mm. Or maybe less than 55 mm. Okay, students. So I am measuring. See, sir. See, students. This is a. A 52 mm approximately. Okay, students. So we have to make it 50 mm exact by shaping. Sir, with the help of shaper machine. So first of all, I will rub the chalk. I can also use paddies. Students, and now I'll take 50 mm from the end of the top sheet from this length to this length. Okay, students, now see, I also measure from this side. See, this is the point. This is tri square. Now I am laying out the pair square. This operation is known as layout. Now I'll check the dimension, students. See. See, this is 50 mm. Okay. And now I'll punch on the line for permanent marking. So I will keep the job on the anvil. Anvil is used for supporting the job while striking. See, students, I am punching on the job for permanent marking. Okay, students, see, this one is the permanent marking.
Now I will hold the job on the shaper machine. Okay, student, this is the permanent marking. Okay, with the help of center punch and ball pin hammer. Okay, next hold the job. Okay, students. Now I will set the job. I'll set the job on the shaper machine. See, this one is the shaper vise. Tightening of the job. My students, I am tightening the job. See, now I will check the job. Is it parallel or not? See, students, this is surface gauge. In this surface gauge, this is a spindle. This one is clamp. This is a scraper. This one is adjusting screw, and this is base. Okay, students. Now I'll bring the top. See, students, I am setting the job, so I have to check the line, is it parallel or not? See, the scraper point is on the line in this side, and just I will check the last end. See, this line is above the scraper, so I will strike the job in this side. See, students, now see, students, I am setting the job and checking parallel. See, now the job is see, there is a scavenge below on the line, and this side is the exit on the line. Now I'll strike the job again, and now I'll check. See, the scraper is exit on the line, and this side also scraper point is exit on the line. Okay, students, now job is already seated. I'll tight the job with the help of this handle. Okay, students. Now I'll perform the shaping operation or horizontal cutting. Before starting the job, students, I'll tell you something about the shaper. See, this is shaper machine. Shaper is a reciprocating in-tap machine tools intended for primarily produce flat surface. This surface may be horizontal, vertical, or inclined. Okay, students. See, the working principle of the shaper. First of all, we hold the job on the table or on the vise or directly on the table, and I'll hold the tool bit on the clapper box. This one is clapper box, which is mounted front of the ram. Okay, then I'll machine will start, and ram move, this is reciprocating motion, and then the tool remove the metal in the form of chips. This
Cutting may be vertical, horizontal, or inclined. Okay, students, these are the principle of the shaper. Now, I am telling you about the parts of the shaper. So, see, this part is known as ram. This whole part, which is moving. See, students. Nidhi Kumari, Priyanka Gupta. Nidhi Kumari, Priyanka Gupta. Parnay Gupta. Nidhi Kumari, Parnay Gupta, response do. Hello. Parnay Gupta. हेलो सब स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी रोल नंबर डालो यूनिवर्सिटी रोल नंबर देखो ये तीन का नहीं है प्रणय गुप्ता दो बार अटेंडेंस दी है प्रणय गुप्ता हाँ सेक्शन डालना भूल गए थे लेकिन मैं लिखा हूँ कि यूनिवर्सिटी रोल नंबर देना है सभी को यूनिवर्सिटी रोल नंबर फुल डिजिट लिखो और क्लास रोल नंबर साइड में लिख दो सर क्लास रोल नंबर साइड में ब्रैकेट में लिखेंगे हाँ ब्रैकेट में टू डिजिट लिखो ओके ओके सर और यूनिवर्सिटी रोल नंबर फुल डिजिट ठीक है चलो ओके सर जो जो नहीं दिया है जैसे निधि कुमारी निधि कुमारी दे दो दोबारा यस सर दे रहे हैं सर दिस वन इज कॉलम सी व्हिच इज वर्टिकल पोजीशन एंड द In the floor is called base. The nut foundation nut is fitted. So this one is base and this one is column and this is ram. And this one is tool head. Okay, students. And see, this is a cross rail which moves vertically up down. And this one is cable which is fixed with the cross rail. This table moves horizontal positions. And see, this one is table support. We support the table so that table will not vibrate during operations. Okay, students. And now see, this is pawl mechanism. Okay. Pawl mechanism is used for cutting automatic operation. Okay, students, so these are the basic parts. Okay, students, the next is a specification. The shaper may be specified by the maximum length of the stroke or cut it can make. See, this is the stroke. We can decrease or increase. This is the stroke. The length of the stroke is always the principal dimensions of the shaper. But a number of other details are also required to specify a shaper. Okay, students, that are length of the stroke, maximum horizontal travel of the table, maximum vertical travel of the table, maximum distance from table ram, maximum vertical travel of the tool slabs, length and width of the table. See, this is length and width of the table. Power of motor, number of ram cycle per minute, approximately net weight, floor space required. These are the specification, additional specification of the shaper, and also number of speed. See, these are the number of speed. There are four speed pulley, four step pulley. So there are four speed are required for this shaper. Okay, students.
And the next point is the classification of shaper. Shaper may be classified standard. The different types of shaper are standard shaper, draw type shaper, horizontal shaper, universal shaper, vertical shaper, geared shaper, crank shaper, hydraulic type shaper, counter shaper, and tracking head shaper. Okay, students? Now, these are the system of the shaper. Okay, students? Now, I will see the quick return mechanism. Okay, students? Now, see, students, this is the ram, or this one is tool. During cutting stroke, the tool moves speed, and during return stroke, the tool go back high speed. Okay, so this is called quick return mechanism. During return stroke, the tool is go back idle. That time there will not be cutting. Okay, students. And now see, I show the quick returning how it works. See, does it work? Quick return mechanism. Right. Okay, students. See, students. The gear which is rotating. The gears is known as a bull gear. And the small gear, see, this one is a small gear, which is driver gear, which drive the bull gear. And see, this one is a crank block. Okay, students. And this is a crank, a slotted link. Okay. We can increase or decrease the length of the stroke by adjusting the hose under the column. This is a bull gear, and this one is a driving pinion, and this is a slotted link or rocker arm. This one is rocker arm, and see, this is a rocker arm sliding block. This one is rocker arm sliding block, and this one is a bull gear sliding block. Okay, and see, these are bevel gear, which is used to increase or decrease the length of a stroke. Okay, then this one is a rocker arm pivot, and this is a screw shaft. This one is ram block, and see, there is also bevel gear situated here. This is used for adjusting the stroke position or tool position. Okay, students. So when this sliding block gear sliding block, when sliding block gear block will go to the center, then the length of stroke will be reduced, and when we'll bring the reverse side from the center, then the length of stroke will be increased. Okay, students. So see how I will increase or decrease the stroke length. See, students, this is the stroke length. Now the stroke length is minimum. Okay, students, just I am showing you. See, the moment of the tool is traveling from here to here, and now I just show you, this is the see, students, this is the stroke length. Now I can increase it. See, when I will rotate this
shaft. This is connect with bull gear, where bevel gear is also situated. Now I will rotate clockwise direction, then the length of the stock will be increased. Okay, students, so will be increased. See, students, see, the first length of the stock is now tool moving from here to here, and now tool moving from here to here. The length of the stock is increased. Okay, students, see, this is the maximum. Okay, students. We can increase or decrease the length of the stock. This is the length of the stock. Okay, students. Now I will show how to adjust the position. Now, students, I am decreasing the stock length. So for decreasing the stock length, I have to rotate anti-clockwise direction. See, students, this is in the same position. Hey, students, this is the stock length. Students, now I also decrease now. See, students, I can also change the position of tool. Okay, students, see, the tool is sliding here. Okay, suppose our job is here, so I can change the position. So for changing the position or setting the position, we have to use this wheel. Okay, students, now see, how can I Hello. Yes, sir. Hi, students. Koi question hai? Students. Yes, sir. Quick question. No, sir. Kanchan mil gaya na study material lathe ka? Lathe ka aaya hai, sir. Haan, to wo de doge sabko? Haan, sir, de. Baki ka bhejenge baad mein. Okay, sir. Usi mein se sab question milega. Okay, sir. Okay, sir. सर, सीपर मशीन का जो आप बोले ना कि कितना टाइप का होता है, वो थोड़ा रिपीट कीजिएगा. सीपर मशीन कितना टाइप का होता है ना, क्या ऑपरेशन है सर? मशीन सर बोले ना आप, सर बोले लिख नहीं पाए. अच्छा, नेम
डिफरेंट टाइप का शेपर मशीन होता है, हॉरिजॉन्टल शेपर, वर्टिकल शेपर, हाइड्रोलिक शेपर। ट्रैवलिंग हेड शेपर, स्टैंडर्ड और प्लेन यूनिवर्सल शेपर, पुश टाइप शेपर, ड्रॉ टाइप शेपर, क्रैंक टाइप शेपर। ठीक है, ये डिफरेंट टाइप्स का है। इसमें क्या होता है टू द टाइप ऑफ मैकेनिज्म, कौन सा मैकेनिज्म है, जैसे रिसिप्रोकेटिंग मोशन टू द रैम। ठीक है, तो रैम का रिसिप्रोकेटिंग मोशन उसमें है क्रैंक टाइप, गियर गियर टाइप और हाइड्रोलिक टाइप। अकॉर्डिंग टू पोजिशन एंड ट्रैवल ऑफ रैम वो है हॉरिजॉन्टल टाइप, दूसरा है वर्टिकल टाइप और तीसरा है ट्रैवलिंग हेड टाइप। ठीक है, ओके सर। अब लेद मशीन का देखो जॉब सुन दो थोड़ा सा, ऐसा दिन मिलिंग मशीन का पेपर हो गया, लेद हो गया। हेलो हेलो हेलो, हेलो, यस सर। मिलिंग मशीन दिखा रहे हैं, यू कैन सी द पिक्चर। ये जॉब शीट है तुम्हारा। हेलो, यस सर। हाँ, ये पिक्चर तुम देख पा रहे हो जो मैं दिखा रहा हूँ अभी लाइव वीडियो जो। यस सर। हाँ, ले ले, देखो ये जो मशीन है ये जो है जॉब नंबर 4A कंप्लीट किए, रिलेटेड ऑफ द शेपर मशीन। ठीक है, शेपर मशीन के थ्रू कम्प्लीटेड किया, और तो वो मशीन कौन सा जॉब था, विच टाइप ऑफ जॉब सर, शेपर मशीन से किए। सर शेपर मशीन से किए वो सर, प्रिपरेशन ऑफ अ फ्लैट सरफेस। वो क्या था, स्क्वायर था या रेक्टेंगुलर स्लॉट कटिंग था, फ्लैट सरफेस था या रेक्टेंगुलर स्लॉट सर, फ्लैट। टाइटल बताओ दोनों जॉब में, दोनों का डिफरेंस, दोनों मशीन है, बोथ आर दोनों मशीन मशीन है, ऑल आर मेटल रिमूविंग प्रोसेस, सब जो है मेटल कटिंग करने के लिए किया जाता है। ठीक है, लेथ मिलिंग सेपर ड्रिलिंग ऑल आर मेटल रिमूविंग प्रोसेस, सब में मेटल। तो केवल किसमें डिफरेंस दिखना है कि उसमें जो वर्क किए उसका प्रिंसिपल क्या है, उसका पार्ट्स नेम क्या है, और ये जो मिलिंग मशीन परफॉर्म करेंगे इसमें और दोनों में क्या डिफरेंस है। दोनों में ही मेटल रिमूव करना है, जो तीनों मशीन देखे लेथ मिलिंग शेपर, ये तीनों मशीन में तुम्हारा ऑल आल मेटल रिमूविंग प्रोसेस मेथड। ठीक है, मेटल को रिमूव किया जाता है, लेकिन सबका जो है वर्किंग प्रिंसिपल अलग है। ठीक है, तो तुमको ये देखना है कि ये जो मशीन तुमको मैं दिखा रहा हूँ, ये मशीन जो है इससे पहले तुम शेपर में परफॉर्म किए थे। ठीक है, तो शेपर में तुम जो यूज किए थे टूल, वो टूल क्या था, दोनों से टूल से ही कटिंग होगा, दोनों में डिफरेंस। यहां जो टूल्स है देखो, दिखा रहा हूं मैं, दिख रहा है सर। हाँ, ये टूल्स दिख रहा है तुम्हें। हाँ, ये टूल्स और शेपर मशीन का टूल जस्ट यही पास नियरेस्ट है, मैं दिखा रहा हूं। ये देखो, ये छोटी सी मशीन शेपर का, ये देखो टूल इसमें लगा हुआ है। ठीक है, दिस इज द सिंगल पॉइंट कटिंग टूल वी शेप। ओके, सिंगल पॉइंट, एंड दिस इज द मल्टी पॉइंट कटिंग टूल, एक्चुअली दिस इज द मिलिंग कटर मेड ऑफ मटेरियल हाई स्पीड स्टील HSS। ओके, this is the arbor, हाँ। तो ये जो है सर ने बताया, मैं उसी को फिर से एक्सप्लेन करता हूँ। ये जो है तुम्हारा, देखो दोनों में डिफरेंस है, दोनों में मेटल कटिंग ही करना है मुझे, इस कटर से भी मेटल कटिंग करना है और जो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल दिखाए उससे भी मेटल कटिंग करना है। और लेथ में जो टूल्स है,
लेस में जो टूल्स है वो भी सिंगल पॉइंट कटिंग जो तुमको दिखाया गया, देखो दिख रहे हो ना, ये देखो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल मेड ऑफ आयरन, थ्री टाइप ऑफ मशीन में जो कटिंग टूल है बोथ बोथ आर सेम, दोनों जो मशीन है मिलिंग शेपर और ये इस कटिंग टूल जो है सेम है। तो तुम देखो ये जो मिलिंग मशीन है, मिलिंग मशीन में टाइप्स ऑफ मिलिंग मशीन, चाहे मशीन क्या होता है, व्हाट इज मिलिंग मशीन, ठीक है। तो तुम मिलिंग मशीन के ये जो मिलिंग मशीन देखो, इसमें कॉलम या नी टाइप मिलिंग मशीन, ठीक है, दिस वन कॉलम या नी टाइप मिलिंग मशीन, मतलब इसका जो कॉलम और नी जो है उस बेस पीस का नाम है तुम्हारा कॉलम या नी टाइप मिलिंग मशीन। तो ये जो देख रहे हो पिक्चर, ये है तुम्हारा मिलिंग मशीन। तो मिलिंग मशीन क्या होता है, व्हाट इज मिलिंग मशीन, मिलिंग मशीन इज मशीन टूल दैट रिमूव्स मेटल द वर्क पीस इज फीड अगेंस्ट ए रोटेटिंग कटर द कटर एट ए हाई स्पीड रेट, ठीक है। तो ये जो कटर है, ये कटर देखो, ये कटर फिक्स किया हुआ है, नेम ऑफ दिस पार्ट, इस पार्ट का नाम तुम बता सकते हो, अभी सर ने बताया बिफोर, क्या नाम है इसका, व्हाट इज नेम ऑफ दिस पार्ट जिस पे कटर फिक्स ऑन द कटर, कटर जिस पे फिक्स किया हुआ है, हेलो आराम बोलो बोलो, इस कटर का क्या नाम है, व्हाट इज नेम ऑफ दिस कटर सर, आर आर, नहीं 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 आर नहीं, आर ये देखो, ये जो स्पिंडल दिख रहा है ये इसको आर तुम बोलो, ये हो गया आर वर, दिस वन आर वर, ठीक है। ये पूरे जो हो गए यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस जो हो गया, ये हो गया आर वर, कनेक्ट डिफरेंट टाइप ऑफ गियर इन साइड द बॉक्स, इस बॉक्स के अंदर में जो गियर है उसके साथ में ये आर स्पिंडल को कनेक्ट किया, स्पिंडल को कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, ओके सर। हाँ, और ये जो है आरवर, ये आरवर है, ये सपोर्टर है, इसको जो सपोर्ट किया हुआ देखो, सपोर्टिंग गाइड है, आरवर को सपोर्ट किया हुआ है, ठीक है सर। हाँ सर, सॉरी फॉर इंटरप्शन सर, हमारा 3 बजे से क्लास है। ओ 3 बजे से क्लास है, तब तो इतना जल्दी तो ये मिलिंग नहीं हो पाएगा, लेकिन ये देख लो इसमें जो ये जो मोशन है उसमें लाइनियर मोशन था, लिनियर मोशन, सिंपल 2 मिनट बोलता हूँ, 2 मिनट के बाद ऑफ कर देता हूँ, ठीक है, ठीक है, टाइम लगेगा। और सारे को बोलने ऑफ द पार्ट्स, क्लासिफिकेशन ऑफ मिलिंग मशीन, टाइप्स ऑफ मिलिंग मशीन, ठीक है, ये सिस्टम तुमको रिमेम्बर तुम पढ़ सकते हो। तुम लोग बुक कलेक्ट किए हो लाइब्रेरी से, वर्कशॉप टेक्नोलॉजी सर, मैकेनिकल नहीं दिया, नहीं सर, अगर तुम कलेक्ट किए तो मैं उसको तुमको बता देता, वहां से तुम रीडिंग करके प्रिपेयर फॉर वाइवा, वाइवा के लिए प्रिपेयर कर सकते थे, ठीक है। इनकेस अगर जॉब परफॉर्म नहीं कर पाए तो तुम वहां से रीडिंग करके फॉर प्रिपेयर वाइवा, वाइवा के लिए तुम रेडी हो सकते थे। जैसे नेम ऑफ द मिलिंग मशीन, विच टाइप ऑफ मिलिंग मशीन, कौन सा मिलिंग मशीन तुमने वर्कशॉप में परफॉर्म किया, यानी तो बहुत तरह मिलिंग मशीन होता है, लेकिन तुमको जो परफॉर्म किया उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो होगा तो वो तुम आंसर वहां से तुमको मिल जाता। अगर तुम हाजरा चौधरी वॉल्यूम 2 बुक लिए हो लाइब्रेरी से, कॉलेज से लिए हो, उसमें तुम बोलोगे तो वहां हम लोग दिखा सकते हैं क्या। एनीवन, कोई भी लिया है, हेलो सर, लाइब्रेरी से 3 ही बुक दे रहे थे, तो तीनों बुक से फिजिक्स, मैथ और इलेक्ट्रिकल में चले, उसके बाद एक्स्ट्रा मांगे तो बोला ना 3 अभी तक अलॉटेड है, 3 बुक्स देगा अभी, तो प्रॉब्लम हो जाएगा। फिर भी मैं भरवली बोल देता हूँ, देखो दिस इज ए दिस मशीन, डिफरेंट टाइप ऑफ मिलिंग मशीन, तो मिलिंग मशीन में कॉलम टाइप और नी टाइप मिलिंग मशीन, ठीक है, प्लेन मिलिंग मशीन, तुम्हारा प्लेन मिलिंग मशीन है, यूनिवर्सल मिलिंग मशीन एंड वर्टिकल मिलिंग मशीन, ओमनीवर्सल मिलिंग मशीन, इस तरह का डिफरेंट टाइप ऑफ मिलिंग मशीन होता है, तो मैन्युफैक्चरिंग बेड टाइप मिलिंग मशीन, ठीक है, इस तरह का बहुत सी मिलिंग, ये तुम्हारा वन टाइप ऑफ मिलिंग मशीन टू परफॉर्म है ना इन द वर्कशॉप, जो इस कॉलेज में तुम्हारा वर्कशॉप में जो मशीन है, ये हो गया कॉलम एंड नी टाइप मिलिंग मशीन,
तो इसमें जो पार्ट्स है, पार्ट्स का नाम तुमको बता दे रहा हूँ और तुम ऑफ कर दो, टाइम तो हो चुका है, ठीक है। मैं बोल देता हूँ पार्ट्स का नेम। देखो ये देखो, फर्स्ट जो देख रहे हो तुम उसमें कटर है, मल्टीपल पॉइंट कटिंग टूल मेड ऑफ HS हाई स्पीड स्टील, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ कटर होता है अकॉर्डिंग टू वर्क, काम के हिसाब से तुम्हारा कटर डिफरेंट होता है। जैसे कि मान लो ये स्पर कटिंग है, ये स्पर गियर कटिंग है, ठीक है, हेलिकल गियर कटिंग है। देखो यहाँ पर है, थ्री कटर है, यहाँ मैं दिखा देता हूँ, देखो दिस वन हेलिकल गियर कटिंग है, देखो। और थर्ड नंबर जो यहाँ पर देखो तुम्हारा एक कटर और जो गियर कटिंग, ये देखो कटिंग के लिए लगा हुआ है बीवल गियर, ठीक है। तो काम के हिसाब से अकॉर्डिंग टू वर्क टू चेंज द कटर, कटर को चेंज कर सकते हो और काम कर सकते हो। मान लो कि इसमें जो है ये फिक्स ऑन द आर्बर, आर्बर के ऊपर में फिक्स किया हुआ है मल्टीपल पॉइंट कटिंग टूल HS का बना हुआ है। इसका जो मोशन है पेरिफेरियल मोशन है, रोटेशनल मोशन है, ठीक है। सर, हाँ हेलो सर, एग्जाम लोग का क्लास है सर 3 बजे से, ठीक है, ओके ऑफ लीव करो, अटेंडेंस दे दो और लीव करो, ठीक है। ओके सर। और देखो तुम्हारा क्या ये क्या बोलूं तुम्हें, लिंक दिया हुआ है चैट बॉक्स में? हाँ सर, अटेंडेंस दे सर, लिंक दिया हुआ है ना? यस सर। ओके ओके, रीड द अटेंडेंस एंड लिंक। ओके ओके।